टोटो कहाँ गई बेटा? ए टोटो क्या हो गया? डर क्यों लग रहा है तुम्हें? नीचे नहीं लगा इसलिए? मेरा बेटा कहाँ आगे अपने घर में आ गया ना? ऊपर अच्छा लगा तुम्हें? हाँ बाबू, अब नीचे रहेंगे। हाँ नीचे रहेंगे ना? हाँ। ओए ये रही लूना। देखो लूना भी आ गई। देखो लूना सोच रहा है कि उसके खाना तो खत्म हो गई। अब इसमें रखा है मिट्टू का दाना, सीड्स रखा है ना मिट्टू। चलो खा लो, तुम लोग खा लो। चलो चलो चलो।